नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रीडिंग लॉस पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो इसमें हम बात करने वाले हैं, ये जो सबॉर्डिनेट सेल्फ सिलेक्शन बोर्ड जो है पंजाब, इसके द्वारा हाल ही में जो टाइपिंग टेस्ट लिए जाना है तो उनकी जो है लिस्ट जारी कर दी गई है। और अगर आप इस लिस्ट को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। इस समय हम ये जो सबॉर्डिनेट सेल्फ सिलेक्शन बोर्ड जो है पंजाब, इनकी मेन जो वेबसाइट है हम इस पर हैं। और इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं। और जैसे जब आप इनकी वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें ये आपके जो नोटिस है ये जारी हुए हैं। और ये एडवर्टाइजमेंट वाला ऑप्शन है, इसी में ये आपके जारी हुए हैं। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो नोटिस आया है, पब्लिक नोटिस रिगार्डिंग लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कॉल फॉर टाइप। यहाँ पर ये टाइपिंग टेस्ट जो आपके 22 तारीख से शुरू हो रहे हैं। और उसके बाद जो दूसरा नोटिस है, ये भी आपका टाइपिंग टेस्ट को लेकर आया है। ये आपका क्लर्क अकाउंटेंट वालों के लिए है। उसके बाद जो नेक्स्ट जो नोटिस है, ये आपका ये भी टाइपिंग टेस्ट के लिए है और ये क्लर्क आईटी वालों के लिए है। और नेक्स्ट जो नोटिस है, ये आपका ये भी क्लर्क वालों के लिए है, जो टाइपिंग टेस्ट आगे होने हैं। तो यह जो है नोटिस हाल ही में जारी हुए हैं। तो अब इनको जो पहले देख लेते हैं। पहला जो यहाँ पर नोटिस आया है, इसको देख लेते हैं। और ये जो आपका नोटिस यहाँ पर आ चुका है, ये देख सकते हैं, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कॉल फॉर टाइपिंग टेस्ट, जो आपके 22 तारीख से शुरू हो रहे हैं। तो ये जो लिस्ट है यहाँ पर उन कैंडिडेट के लिए है जो फिजिकली तौर पर जिनमें से ज़्यादा दोष है। तो ये देख सकते हैं फिजिकली हैंडीकैप और तो कैटेगरी वैकेंसी 1। और उसके बाद ये फिजिकल हैंडीकैप में है वैकेंसी 5। और उसके बाद है यहाँ पर विजुअली इम्पायर कैटेगरी में, और ये हेयरिंग इम्पायर कैटेगरी में। उसके बाद विजुअली इसमें है। तो ये जो लिस्ट है जिनका आगे अब जो एग्ज़ाम जो है टाइपिंग टेस्ट होगा, यहाँ पर जाए मार्क्स वगैरह इसमें दिखाए गए हैं। तो आप जो अपना रोल नंबर मार्क्स वगैरह इसमें चेक कर सकते हैं। तो ये पहली लिस्ट है। अब हम साइट पर वापस चलते हैं और ये जो दूसरा जो नोटिस आया आपका क्लर्क अकाउंटेंट वाला, तो इसको भी देख लेते हैं। और ये जो आपका रिजल्ट जो आ चुका है, ये आपकी लिस्ट है, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कॉल फॉर टाइपिंग टेस्ट, जिनका आगे अब ये टाइपिंग टेस्ट होगा 22 तारीख को। ये एडवर्टाइजमेंट है 19-21 क्लर्क अकाउंटेंट। तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर, रोल नंबर, कैंडिडेट का नाम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और कैटेगरी कोड है। उसके बाद कैटेगरी और मार्क्स है आपके 120 में से, और ये मार्क्स आउट ऑफ 119 में से। तो ये आप अपना नाम, रोल नंबर जा चेक कर सकते हैं। और 19 जो पेज है इसमें आपकी ये लिस्ट जारी हुई है। तो ये जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये जो आपकी लिस्ट है यहाँ पर 19 पेज में, इसमें आप अपना नाम, रोल नंबर चेक कर सकते हैं, जिनका आगे आप जो है एग्ज़ाम होगा। अब हम साइट पर वापस चलते हैं और नेक्स्ट जो यहाँ पर आपका जो लिस्ट जो आई है क्लर्क आईटी वाली, इसको भी देख लेते हैं। और ये आपके क्लर्क आईटी वालों की लिस्ट है। वैसे इसमें भी जैसे वैसे ही एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर है, कैंडिडेट नाम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, कैटेगरी कोड और ये कैटेगरी, और मार्क्स है यहाँ पर 118 में से, और ये वाले हैं 120 में से। तो ये चेक कर सकते हैं आप अपना नाम, रोल नंबर इसमें। और ये जो लिस्ट है ये आपकी 15 पेज में है। तो ये जो आपकी यहाँ पर लिस्ट थी। और अब हम साइट पर वापस चलते हैं
और नेक्स्ट जो यहाँ पर लिस्ट आई है आपकी ये क्लर्क वाली, तो इसको भी देख लेते हैं। और ये आपकी क्लर्क वाली लिस्ट है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर 22 तारीख को आगे जो है इनको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। और ये एडवर्टाइजमेंट 17-21 और ये क्लर्क है। और ये जो यहाँ पर लिस्ट जारी हुई है ये आपकी 177, तो ये जो लिस्ट है आपकी 177 जो पेज है इसमें जारी हुई है। तो वैसे जैसे हम यहाँ पर भी नाम रोल नंबर और मार्क्स वगैरह दिखाए गए हैं। और यहाँ पर जो मार्क्स हैं ये 120 में से है और दूसरे वाले नॉर्मलाइज जो मार्क है ये 1000 में से है। तो पेज जो 177 है, तो हम सभी पेज को यहाँ पर नहीं देख पाएंगे, आप इस तरीके से जो अपनी लिस्ट ये देख पाएंगे। तो ये जो हाल ही में महत्वपूर्ण अपडेट जारी हुई है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। और दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।